बहुत ही ज़्यादा जैसे किसी को सर्दी लग जाए या बहुत ज़्यादा कफ की शिकायत हो या उससे शरीर के अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता की जब बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है, उस स्थिति में जो कूट का पाउडर है वह गर्म पानी से, दूध से या शहद से दिया जा सकता है। तो यह एक बहुत ही लाभकारी पौधा है